आई लव मोहम्मद सुनने के बाद सोचने वाले भी परेशान है कि आखिर मोहम्मद हैं कौन, जिसके लिए मुसलमान मरने तक भी तैयार है। तो फिर आओ जानते हैं कि मोहम्मद हैं कौन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं जिनके सदके में कीड़े से लेकर जानवर तक, इंसान से लेकर फरिश्ते तक और जिन्नात से लेकर उनमें जो बुरे हैं शैतान तक, अगर उन्हें जिंदगी मिली है तो ये मोहम्मद की वजह से ही मिली है। क्योंकि अल्लाह ने जो दुनिया बनाया ये सिर्फ मोहम्मद के जलवे को दिखाने के लिए बनाया। यहाँ तक कि जो तुम सांसें लेते हो ये मोहम्मद का ही सदका है। जिस खुदा को तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते उसे देखने वाले इंसान सिर्फ मोहम्मद है। मोहम्मद वो है जिनसे मौत भी पूछ के आती है। हम उनका नाम लेते हैं ये भी उनकी ही मर्जी है। इसलिए हम हमेशा कहते रहेंगे आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आपका भी दिल करे तो कमेंट